Man baca dia roh. Hello everyone, अपने सब फला से कोई किन्हों पर ऐसे जिक्र मलाना तुम लोग तक शिवर अपने सब की वेलकम बैक कर ऐसे अपने खान ला मरों अपने खान ला सपोर्ट पाए अजीबी एक तानो तुम कंटेंट लेके ना ऐसे इस लाभ लोग तो ले मोई नदी दे जाओ फिशिंग भी करो और दूसरा की बाबू अपने खान के देखा जो दे अपने खान होता है मोई के मरों को किन सपोर्ट कर निशना skip no brain sa TV aro ban notun man sa takshi ko le support ko TV ko jile to apna sob ke खुश रह से चलो अगला व्लॉग शुरू हो दे এতিয়া early morning 5 am postite tha jase এতিয়া move ko bola se de kachapra khala pata bisha se tu thalo fresh भी शू लगी ना से ते मन थलो से एक बार खा बोले जाबो ओए क्रप एकता बोला से जेतरा पैसे जेतरा मिल गया ओ आज तो किस्मत एकदम भालो किस्मत भालो हो दे अभी तो पानी गिरा बरा केकरा खान बाहर टेवला से ना अभी तो शादी दिन तो tek pura mas duru la se din bor duru apa bisa aja na thagu de tu to oi एकदम भरा से वाव ओ ठीक है दे आ बाबा जिंदा पोला से ए पाटे मन है ले हसलो सभी तो मन तमाम चल पोला वाले पूरा ini ka dangor phela wala ye dangor phela le masala hoi hey चलो तनी के नला सब तू जंदे तू जने एकला हपरा गेमरा थ्रोबले पे एकदम दिखदा तभी बर्थडे ब्रो बोला से तो ए चाची अरे फल जगह दे लगे ना देखाबो ए ओए ते पैसे ना मराई दियो स्लिप मस ना बोला से ओ तू पेक्ता पैसे ते पैसे ना एकदम बालो से साइड ते राखिलो बे मार दिबी दुकान तो नंबर ले बोला जाओ ए कैसे दे फल प्राइस है तो एक बार बड़े मन नहीं ले सभी दिन बोर पूरे ले किसी पावला से दे आज तो होय दरुआ ना पर होय पोला वाले हिला से net ini kalau kalau kena biasa deh, halo, dia mau terus kena bahasa. ऊपर दे ताई पत्थर फैला ऐसे चलो चलो चलो
भाई सबो चलो चलो खोल के सब दे अच्छा विषय से तो अच्छा अच्छा मन पैसे अजी तो पण पातो बोला बोले एकदम लांबरा असतो बोला तो कोई नहीं साइड रखता ये है ना अजी तो मन किस बना है बोला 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 से लेतरा विषय है तो लेतरा फोटा ताते उलाई साउदे उले खोबेन्या से दिने मन बची डारो चलो जा तो थोड़ा लगा तो न देखा वो लास्ट डे की मन बचे एक बार बस सब देखा वो दे सती कन ये दे पूरी लगा मशरूम भी शू लगे ना से मशरूम तो सबसे टेस्ट सुलाई तो आसे दे एक बार खा बोले तो आसे कच्चा पड़ा खा लगा से दे आशिदु ओए कैसा भी किने का से चलो टेस्ट करो অলপ টিঙা নিচিনা হ'ব দে নিকা হ'ব নে দে পালাছে খাবলৈ তো না মই পেকটা খাই চাব কিনেকা 10 12 না পানী পানী বিশে আছে তো না সেটা নিমদে বি লৈ লো আৰু ঠিক আছে মান লৈছে দে হয় হৈ যাব मैं पहला प्रीवियस वीडियो दे ये दे एक ब्लॉग बना से तो जगह दे साथी खान काम करा से केम याद आसे यादे बनाए खा के जावले आसे दे साथी खान आज फिशिंग ग्रोवल जातो इमान एकला भाषे दे पानी बिशो हब्रा इमान थ्रो ना भरा से और मास पिच छोटा छोटा एकला से तो जने एकला हब्रा फलब्रा थ्रो ना भरे एक बार खाबले तो भाषे इटा बनाबले रेडी करबो आरो रस बनाइ केना खाबो दे तो रस बनाइ केना खाबले बना लैसे निमक खालिसे मिठा तेल आरो चिली बटर जी दे ब्राही रस बनाइ केना खाबो तो चलो किंगा से Visita sa de. अच्छा यस्तो खबले ना अजुंगामे मस पालिंग गारोस कुना खाबे सब्जी भी निका बना से दे तो जो नाजी मास पिजरा तो बिशी तो बाशे फल ब्रा खालो बे इतु निमदे दुरुजे हो तो ताके आरो बिजी खेलाइ दियो ठीक ब्रा खेलाई लास्ट फाइट तो अपनी गिरा दे लास्ट फाइट गेराइ दियो हो अपनी गिरा दे चल अंदर दे अपनी लास्ट कैसे अपनी जीती से अंदर बुझे A1 सब्जी तो नमा बले रेडी होइसे बाकी जासे मान फलबा बनासे इनी का बना लैसे दे ता लगा ग्रेवी तो अलग ते लागिन रखसे और इटा मसेकला राखियासे एकदम सुका बनाइकिन खाइ त्यसो से दे मस्त खावले मान पे त्यसो हो ना हो तो सातमरा भी थुकुला जैसे दे म खाले ब्लॉग तो गुमले अच्छे काले तो पानी गिरा लगा सीजन आसे पानी
পানী গিৰিবলৈ আছে ৰৈছে ভাত খা লগাটো ভাল পৰা দেখাব নপৰা হৈছে পানী ইমান গিৰা আছে একবাৰ দুবাৰ খা লগা একলা দেখাই দিব চলো ভাত খাওয়া শুরু করবো দে পানি গিরা আছে হলে উপায় নাই ভাত তো খাওয়াই লাগে হয়তো টেস্ট করে চাবো টেষ্ট কৰি চাবি একদম টেষ্ট আছে না ফাৰ্ষ্ট বাইটটো খাই কিনে দেখাই দিবি বাও হয় পাতা কাঁচাৰ পৰা খা লগা চলো চাৰিখন খাই ল'ব দেই পানী বেছি গিৰা আছে ভিডিঅ' বেছি লম্বা নবনাব একবাৰ দুবাৰ খাই পেলাই দেখাব দেই আজিতো ফাৰ্ষ্ট বাইট মাছ খাই কিনে দেখাইছোঁ লেগ মই দেই ক্ৰাব খাই কিনে দেখাব দেই হ'লে বি তাই লগা লম পেণ্টটো পেলাব লাগে এইটো আৰু তাই লগা কাপোৰ কি খাব নাপাৰিব দেই কি খাবলৈ আছে মই একদম বেশ আছে দেই ক্ৰাবটো আজিকালিতো কাহো তো চাৰিখন পানী বি ইমান গিৰা আছে এতিয়াতো বহিবলৈকে একদম দিগদাৰ হৈছে আজি লগা ব্লগটো ইয়াতে খতম কৰিব আপুনি কাৰণ যিমানজন মই লগা ভিডিঅ' লাষ্ট চাই গৈছে থেংক ইউ ফৰ ৱাচিং আৰু নেক্সট ব্লগ চেল কৰিব আপুনি কাৰণ বাই